Hello, good evening in Pakistan and good morning here in the US, where I am. Very excited and privileged to announce and introduce this panel, which is about the launch of a new set of translations of late Fahmida Riaz's exceptional poetry. The translations have been rendered by Tahira Naqvi, who is joining us. It has been published by Folio Books, an upcoming progressive publishing platform. And I'm very delighted that we are joined by Tahira Naqvi herself from New York. She needs no introduction, one of our most well-known translators and a writer as well. And she is a professor of Urdu at New York University. I'm also joined by Dr. Asma Jamil Sadik, who has kindly agreed to be part of this panel. She was also a friend of Fahmida Riaz, as well as a great fan of her poetry, of her work, of her journey. And last but not the least is Haris Khalik, joining us from Islamabad. A poet himself. I mean, Haris has so many introductions. I don't know which one to emphasize here, but I think the foremost one here would be that Haris was also very close to the late poetess, and other than that, he knows her work very closely and has kind of grown up with her poetry and her literary evolution. So I will start with the Tahira Naqvi Sahiba. और कोशिश हम ये करेंगे कि इस पैनल को बाइलिंगुअल रखा जाए, अंग्रेजी में भी और उर्दू में भी. तो ताहिरा पा, मैं आपकी तरफ बढ़ता हूँ. ये आपको कैसे सूझी कि आप शायरी के की ट्रांसलेशन करें, क्योंकि अभी तक जो आप करती रही हैं वो प्रोज की ट्रांसलेशन की हैं, मसलन असमत चुगताई साहिबा की और भी दीगर बेशुमार आपने तराजुम किए हैं. तो ये शायरी के तरफ आना, और वो भी फहमीदा रियाज साहिबा की शायरी, जो कि देखने में तो शायद आसान हो मगर बहुत ही पेचीदा और बहुत ही लेयर्ड है. सो टेल अस अबाउट दैट प्रोसेस एंड व्हाट ब्रॉट यू टू फहमीदा रियाज, व्हाट पुल्ड यू टुवर्ड्स हर. First of all, I'd like to thank ILF for inviting me and giving me this opportunity to speak about a project that is very dear to my heart. It is very new. ये एक तरह से ये भी एक कहानी है कि ये तर्जुमा जो है ये किस तरह से वजूद में आया, कैसे शुरू हुआ ये सिलसिला. तो यूं है कि मैंने वक्तन फक्तन ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ माय लाइफ एज अ यंग पर्सन एंड यू नो एज अ लिटरेरी इन्वॉल्वमेंट विद लिटरेरी थिंग्स आई हैड कम अक्रॉस द पोएट्री ऑफ फहमीदा रियाज ऑफ एंड ऑन, लेकिन आई हैड नेवर रियली यू नो रेड हर, रियली रेड हर इन टर्म्स ऑफ नोइंग व्हाट शी वाज अबाउट. आई हैड हर्ड अबाउट हर स्ट्रगल्स एटसेट्रा. सो एनी वे इन 2017 शी वाज ट्रैवलिंग इन द यूनाइटेड स्टेट्स एंड आई हैपन टू हियर अबाउट हर एंड वी हैव बीन बिफोर दिस होल कोविड सिचुएशन अरेंजिंग गेट टुगेदर्स विद राइटर्स हु quote unquote pass through the US, and we take this opportunity to invite them to the university so that we can introduce them to the students, to the faculty there, and also to the community of New York, whether it's Pakistani, Indian, or otherwise. So she was in town, and we arranged a wonderful get together with her. And I will never forget that evening. It will live in my memory forever. She was wearing this beautiful white chicken kurta and a chiffon dupatta, and she looked lovely. And she talked about her work and about her poetry. She read. We introduced her. Asmi was there as well. Then she talked about this particular project that she was involved with, which was the translation of Rumi's Diwan-e-Shams Tabriz. And the ecstatic way in which she described this experience of translation, the way that she talked about her own experiences with the original as well as the translation was
an amazing experience, for definitely for me, and I'm sure it was for other people as well. And she said that she read Rumi, and she would, of course, you know, she had become very involved with the work of Rumi, and but she said that she read the ghazals in Persian, in Farsi, and she walked around the house humming them. And as she hummed them, the translations of the various ghazals or the shairs sort of dropped into her head. तो जैसे कि आते हैं गैब से ये मजामी वाला कुछ सिलसिला मुझे ऐसे लगा. And the way that she spoke about it, it was her face lit up and her smile seemed to contain a kind of joy and love that I've never seen a poet or a writer exhibit. And she read to us also from that work, which is translated as Ye Khana-e Ab-o-Gil. So, uske baad, you know, we talked and we spent an evening together and she returned. She went back to Pakistan. Aur phir zahir hai, jo kuch hua, wo hum sab jante hain, wo bimar thi, bimar hui. Aur phir unka intiqal hua. Aur uske baad, humne ek aur conference mein unki kafi cheezein jo hain wo pesh ki aur uske baad unke bare mein baat cheet hui aur uske baad ek conference NYU mein aur hui jiske andar ke Meena, late Meena Alexander jo ke ek mashhoor shayara hain yahan angrezi ki yahan America mein thi to unhone unka intiqal hua aur uske agle din Fahmida ka intiqal hua unki aapas mein correspondence hui thi ek zamane mein regarding one of Fahmida's poems which Meena Alexander was translating and so the conference was actually about other things but there was also Meena a part of it and as well as Fahmida aur mujhse unhone kaha ki aap Fahmida ke bare mein kuch baat karna chahengi ya koi unki kisi nazm ka ya ghazal ka koi tarjuma pesh karna chahe to aap aaye to main us conference mein yun shamil hui aur maine pehli baar Fahmida ki nazmein jo hain wo uthai aur unme se do nazmein ya teen shayad li aur unka angrezi mein tarjuma kiya इससे पहले मैंने कभी ज़िंदगी में शायरी का तर्जमा नहीं किया और उसकी बड़ी स्पेसिफिक वजह है कि शायरी का तर्जमा करने के लिए वो बहुत बड़ा आर्ट है और उसके लिए एक ख़ास किस्म की सेंसिबिलिटी दरकार है कि आप के पास न सिर्फ शायराना तबीयत हो सेंसिबिलिटी हो बल्कि कुछ और भी हो यानी कि मैंने इतने बुरे तराजम देखे हैं शुरा के कि I was afraid to touch a poem. तो खैर वो तीन जो नज़में थी उनका तर्जुमा हो गया और मैंने पढ़ा और लोगों को पसंद आया लेकिन मेरे लिए ख़ुद वो एक बहुत ही गैर मामूली तजुर्बा था और जो मुझे ऐसे लगा जैसे मुझे वो करके वो एक तरह से एहसास हुआ जो एक यानी minutest part of the kind of feeling that Fahmida was expressing when she was translating Rumi. So anyway, I went back or I started looking at her work in great detail and it just started. It was something I could not stop and I kept translating and it went on and on until I had completed nearly 200 poems. And so That's the short version of the story. Yeah, how lovely. Fahmida appa ne jaate jaate aapko bhi apni line pe laga diya. Ye to sabse bada baat ye hui. Main Haris ki taraf badhta hu kyunki Haris jo hai wo he will have to leave a little early in the session. To main chahunga Haris aapki maujoodgi ka fayda uthaya jaye. एक तो जो अभी इन्होंने ताहिरा अपा ने बात की उनकी खैर रूमी से जो मोहब्बत और जो जिस तक डूब गई थी वो उस कलाम में लेकिन उनकी पूरी एक
जो शायराना जो जो कॉर्पस है जो उनके और जो उनकी रेंज थी मुख्तलिफ अदवार में और मुख्तलिफ तरीकों से, और आप उसके ऊपर कुछ रोशनी डालें और उनकी अहमियत जो है उर्दू अदब में। असल जो बात है कि फहमीदा आपा जो है, चूंकि मैं उनको फहमीदा आपा ही कहता था इसलिए नाजरीन मैं मुझे मुश्किल लग रहा है फहमीदा रियाज कहते कहते, तो आप हारी से बताइए कि उर्दू अदब में उनका जो मकाम है और जो उनकी जगह है उसके ऊपर भी थोड़ा बताइए, खसूसन जो हमारे नौजवान वो जो नहीं शायद उन्होंने उस तरह से पढ़ा हो। बहुत बहुत शुक्रिया रजा, और सबसे पहले तो मैं मोहतरमा ताहिरा नकवी को, डॉक्टर ताहिरा नकवी को आई वुड लाइक टू कंग्रेचुलेट हर बिकॉज इट्स अ ग्रेट फीट, एंड आई से दैट बिकॉज फहमीदा इज अ वेरी डिफिकल्ट पोएट टू ट्रांसलेट अनलाइक व्हाट पीपल थिंक। रजा, यू हिंटेड एट दैट एट द आउटसेट दैट यू नो शी इज लेयर्ड, हर वर्स इज लेयर्ड, हर लैंग्वेज इज कंटेम्प्रेरी बट हर एक्सप्रेशन इज मल्टी लेयर्ड और उसमें तहदारी है जिसे हम कहते हैं उर्दू में। तो एक तो ये सानहा बहुत बड़ा है, और मेरा ये मकाम नहीं है कि मैं उनके मकाम का तायुन करूं, ये मैं बिल्कुल कसर नफसी से काम नहीं ले रहा, मैं मन आनम के मन दानम वाली बात है। चूंकि फहमीदा जो है वो somebody was commenting, I think Kiran Shahnawaz साहिबा भी, मैं कमेंट में पढ़ रहा था कि उन्होंने कहा कि she lived unapologetically, yes absolutely, she's absolutely right, लेकिन she was a feminist at heart. You see, I actually see her as a humanist at heart. और उनकी जो फेमिनिज्म है, अगर आप उनके पूरे कॉर्पस को देखें, उनका जो पूरा कलाम है, पूरा जो रेपर्टुआर है, चूंकि वो महज कलाम उनका नहीं है, उनकी नस्क भी बहुत आम है, तो उसमें जो उनकी जो, बिकॉज हाउ कैन यू बी अ ह्यूमनिस्ट एंड नॉट अ फेमिनिस्ट, ये फहमीदा का जो है ना मतमय नजर है या जिंदगी की तरफ रवैया है। एंड हाउ कैन यू बी अ ह्यूमनिस्ट एंड नॉट अ सोशलिस्ट, that is a, so that is you know her, lekin jo unki jo bunyadi jo ideology hai wo insaan dosti se uska khameer utha hai, unke nazariye ka khameer kisi scientific socialism ki kitabein padh ke nahi utha, unki zindagi ka nazariya jo hai wo insaan dosti aur nature se bhi bahut pyar, aur ye sari cheeze jo hain to inko yani ek civilizational level ki poet hai wo. Acha phir aapne jo unke maqam ki baat ki, देखिए उर्दू में 20वीं और 21वीं सदी में मैं ये समझता हूँ कि मैं तो शायरात और शायरों में तकसीम करने के हक में नहीं, लेकिन चूंकि उनकी एक बहुत अहम, चूंकि उसमें अगर हम ये करते हैं कि विमेन गेट मार्जिनलाइज्ड इवन मोर, मेरा ख्याल है कि वो हमारे अहम तरीन शायरों में शामिल हैं, और ये मैं बहुत जिम्मेदारी से बात कह रहा हूँ, चूंकि मैं मुतालिया शायरी का बहुत यानी पाबंदी से मुसलसल और एक कोशिश करता हूं कि मेरे इल्म में आए कि नए लोग क्या चीज लिख रहे हैं, पुराने लोगों ने क्या चीजें लिखी हैं, और जाहिर है कि मैं कोई नकार नहीं हूं, मगर एक कारी की हैसियत से मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि बहुत जिम्मेदारी से कि फहमीदा अहम तरीन शायरों में हैं उर्दू जबान के, जो कि 20वीं सदी में जिन्होंने जन्म लिया और 21वीं सदी तक वो हयात रहे, ये पूरी जो यानी इसमें कोई मैं नहीं समझता कि मुझे कोई अभाव है। दूसरी जो मैं समझता हूँ अहम बात उनके सिलसिले में है वो ये कि उनसे बल्कि इस तरह के, आपको पता है कि हम लिबर्टीज भी लेते थे और छेड़ते रहते थे, तो वो इकबाल के बहुत खिलाफ थी, और उसकी वजह उनकी सियासी जो जद्दोजहद है और जो पाकिस्तान में जिस तरह से इकबाल को इस्तेमाल किया गया है एक खास तरह के रियासती बयानिए को की तरवीज के लिए, तो वो सारी चीजें जाहिर है कि थोड़ा सा, और जो लोग फिर उस रियासती बयानिए की जबर का शिकार रहे हैं, तो उनमें एक ये एक जैसे कहते हैं कि एक फितरी अम्र है कि उनमें इकबाल से एक, क्योंकि वो एक अलामत है रियासती बयानिए की या इस्तेमाल होते हैं, मैं तो समझता हूँ वो बहुत बड़े शायर हैं और इस एक रियासत क्या कई रियासतों और बल्कि पूरी तहजीब के एक और कई तहजीबों के फ्यूजन से इकबाल की शायरी ने जन्म लिया। तो इकबाल तो मैं उनको छेड़ा करता था जब उन्होंने, चूंकि ताहिरा नकवी साहिबा उसका जिक्र कर चुकी हैं तो मैं उस तफसील में नहीं जाऊंगा, वो एक ट्रांस में थी जब वो दीवाने शम्स तबरीज का तर्जुमा कर रही थी, तो मैंने उनसे जब वो तर्जुमा मुकम्मल हो गया और वो हमारे घर पर ही मुकीम थी, इस्लामाबाद तशरीफ जब लाती थी तो हमारे साथ खासा वक्त गुजरता था उनका, तो मैंने उनसे कहा कि अब ये आपको पता है कि रूमी का, एन मैरी शमेल कहती हैं कि रूमी के दो शागिर्द हैं इस खित्ते में, एक सिंधी जबान का शायर शाह अब्दुल लतीफ विटाई और एक उर्दू जबान का शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल, डॉक्टर मोहम्मद इकबाल। तो मैंने कहा कि अब आप जब रूमी पे आई हैं तो अब हो सकता है कि इकबाल से भी आपके ताल्लुकात कुछ उस्तवार होना शुरू हो जाए। वो बहुत नाराज,
बहुत कहने लगी नहीं इकबाल का तुम देखो सिर्फ कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है। मैंने कहा वो तो पहले आपको रूमी भी अपने फायर ब्रांड मार्क्सिज्म के दौर में रूमी से भी कोई खास ताल्लुक नहीं था, तो ये भी उनसे इस किस्म की गुफ्तगू होती रहती थी, लेकिन बहुत वसीउल कल्ब। और ऐसा नहीं है कि अच्छा शेर वो किसी का सुने या अच्छी नज्म किसी की पढ़े तो वो महज सियासी बुनियादों पे उसे रद्द कर दें। लेकिन इकबाल बीइंग यूज्ड एज अ सिंबल उनको कभी हजम नहीं होता था और इस वजह से एक वो बात रहती थी। खैर ये तो एक डाइग्रेशन हो गया। कमिंग बैक टू फहमीदाज ओन वर्क, मैं समझता हूँ कि अब अगर आप वाकई उनको खवातीन की कैटेगरी में रखें तो मैं समझता हूँ कि उर्दू में उनसे बड़ी शायरा पैदा नहीं हुई। हालांकि मैं तो ये और ये बात कुछ लोग शायद सुन के नाराज भी हों, मगर ये एक अहम बात इसलिए है कि जबान पे जो उनकी कुदरत है। और देखिए इकबाल ने और कुरतुलैन हैदर ने उर्दू के शायरों के साथ एक बड़ा जुल्म, शायरों और अदीबों के साथ एक बड़ा जुल्म किया है, वो ये कि वो एरुडिशन का जो लेवल है कुरतुलैन हैदर का नसर में और इकबाल का शायरी में, और जिस तरह से उन्होंने ये तय कर दिया है कि अहम शायरों और अहम अदीबों के लिए वसीउल मुतालिया होना और अहम शायरों और अहम अदीबों के लिए एक पूरे आलमी मंजरनामे पर नजर रखना और उससे कशीद करना कितना जरूरी है, तो ये बार उन्होंने ऊंचा कर दिया है इकबाल ने नज्म में और कुरतुलैन ने नसर में। तो फहमीदा उसी कबीले से ताल्लुक रखती हैं और उनको जो एडवांटेज है, जो एक तो वो पॉलीग्लॉट है, कसीर लिसानी है, उतनी ही उनको यानी फारसी और अंग्रेजी और सिंधी इन तीन जबानों से उनका जितना गहरा ताल्लुक था। देखिए ना फरोख फरोखजात के भी उन्होंने तर्जुमे किए, सिर्फ दीवाने तबरीज नहीं किया, और फरोख फरोखजात के भी नहायत उम्दा तराजम है जो फहमीदा ने किए। उसके अलावा उन्होंने ईरानी कहानियों के भी तर्जुमे किए हैं, गालिबन खते मरबूज है या कुछ और नाम है उसका, लेकिन जी तो वो उनके यहाँ फारसी। फिर उन्होंने शराफत जी पुलसरात अतिया दाऊद की जो कंटेम्प्रेरी हमारी सिंधी की शायर हैं उनका तर्जुमा किया। फिर वो शेख अयास के कलाम से बहुत वाकिफ थी, शाह लतीफ के सुरों से वाकिफ थी, और मैं तो उनको शाह लतीफ की एक हीरोइन समझता हूँ क्योंकि उनकी वाबस्तगी जो थी वो सिंध के ही साथ रही और वो भी एक खास उनका ताल्लुक था। और अभी हम जब आसिफ को याद कर रहे थे तो हम कुछ दिन पहले इसी फेस्टिवल में, तो ये बहुत कम लोग हैं उर्दू के शायर और अदीब, चाहे उनका ताल्लुक पंजाब से हो या वो सिंध में मुकीम हो या और किसी खित्ते में हो, जिनको पाकिस्तान की दीगर जबानों से इतनी मोहब्बत और वाबस्तगी हो और इतना गहरा ताल्लुक हो। तो एक तरह से इन्होंने जो उर्दू के, वो मैं बात दोहराऊंगा कि उर्दू का एक बड़ा डिविसिव रोल रहा है जो जब उसका सियासी इस्तेमाल किया गया, और उसका एक बड़ा यूनिफाइंग रोल रहा है फहमीदा रियाज, हबीब जालिब और फैज अहमद फैज जैसे लोगों की वजह से। तो ये मैं समझता हूँ कि एक तो मकाम का तायुन उनका ये भी है कि वो कल्चरल पाकिस्तान का जो लैंडस्केप है और या पोलिटिको कल्चरल लैंडस्केप है उसमें फहमीदा की बहुत खिदमत है और वो दिल से की हुई ये खिदमत है, और जबानों के माबैन और जबानों के अदब के माबैन इन रिश्तों को मजबूत बनाना फहमीदा ने उसमें बहुत एक अहम किरदार अदा किया है। आखिरी बात मैं सिलसिले में अर्ज ये करूं कि तर्जुमों की क्वालिटी पे और तर्जुमों की, देखिए जैसे मैंने जहां से बात शुरू की थी और आपने भी जिस तरफ जहां से बात शुरू की कि शायरी का तर्जुमा आसान नहीं होता। गोएटे को ट्रांसलेट करने के लिए स्टीफन स्पेंडर के लेवल का ही शायर चाहिए। शायरी बहुत मुश्किल है। अच्छा, और एक उसमें निस्बतन इन लाइटर वेन, हमारे कुछ उर्दू के शायर अंग्रेजी में तर्जुमा होके दे रीड बेटर इन इंग्लिश। फहमीदा के साथ ऐसा नहीं है। फहमीदा बहुत बहुत मुश्किल मुश्किल इन द सेंस कि वो एक पूरी तहजीब उनके यहाँ रची हुई है, अब उसे आप कैसे ट्रांसलेट करेंगे। हालांकि फहमीदा गजल के खिलाफ थी लेकिन उन्होंने दीवान शम्स तबरीज की गजलों का तर्जुमा कर दिया, तो बदलती रहती थी लेकिन खुद गजल नहीं कहती थी, गजल की को वो बहुत समझती थी कि वो यानी नैरो कर देती है और रदीफ और काफिये की तकरार जो है उसका एक मसला उन्हें लगता था। लेकिन उनकी जो नज्में हैं उनमें बेनतहा गनाइत है और उनमें बहुत एक चाशनी है जो कि गजल की चाशनी होती है, क्योंकि जैसे मैंने अर्ज किया कि फारसी, हिंदी, सिंधी, और आपको ये भी इल्म होगा रजा, आप तो जानते हैं कि चूंकि सिंधी और उर्दू वो इतनी अच्छी जानती थी और हिंदी बहुत अच्छी जानती थी, तो पंजाबी और सराइकी से भी पढ़ के समझना कोई बिल्कुल मुश्किल नहीं था। मैं उन्हें पंजाबी की कभी कभार कोई चीजें सुनाता था तो उनको बिल्कुल सब समझ में आता था, यानी कोई किसी किस्म की उनके यहाँ यानी जो एक पॉलीग्लॉट होने की, जैसे मैंने अर्ज किया कसीर लिसानी होने की, उससे उनके उर्दू कलाम को बहुत फायदा पहुंचा।
उन्होंने बहुत इक्तिसाब किया दीगर जबानों से, और ये बहुत मेरा ख्याल है कि उनकी उनकी अजमत है। और ये अजमत मैं सिर्फ उनसे अपनी अपनी या आप तमाम लोगों की जाती कुर्बत की बिना पे नहीं कह रहा। तो ताहिरा नकवी साहिबा ने जो काम किया है ये बहुत मुश्किल काम था, और ये सिर्फ एक, जैसे इन्होंने फरमाया खुद कि ट्रांस में ही रह के ये काम किया जा सकता था जब तक आपकी उससे वाबस्तगी ना हो उस काम से। मैंने उनकी एक नज्म के कुछ हिस्से तर्जुमे करने की कोशिश की थी, नहायत मुश्किल था, नहायत मुश्किल काम है। और यानी हालांकि मैं उर्दू अंग्रेजी दोनों में कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत कोशिश करता रहता हूं, लेकिन ये एक अहम किताब इसलिए भी है कि इनकी एक मुख्तसर सी किताब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने अब से कोई 20 बरस पहले गालिबन शाये की थी, उसमें चंद नज्मों का तर्जुमा था फहमीदा की। ये एक बहुत अहम कॉन्ट्रीब्यूशन है, क्योंकि हमारे यहाँ एक तो अच्छे तर्जुमे नहीं होते बल्कि सिरे से तर्जुमे ही नहीं होते। हमारी जबानों का अंग्रेजी में तर्जुमा होना बहुत जरूरी है, क्योंकि एक बहुत मेजर गैप है जिसे इन्होंने पुर किया है, उस खला को पुर किया है, और साथ साथ अंग्रेजी में पढ़ के बहुत लुत्फ आता है। क्योंकि मुझे बिलाल जहूर साहब जो फोलियो बुक्स के मतलब है कि करता धरता है फोलियो बुक्स के, और बहुत ही उनकी खिदमात हैं, यानी एक कम उम्री में उन्होंने जो ये जो काम शुरू किया है और उसमें जिस तरह की अहम किताबें वो शाये करते रहे, तो उन्होंने भी ये बड़ा नेक काम किया कि इस किताब को फौरन छाप दिया, और उनके तवस्सुत से मैंने इसका मैन्यूस्क्रिप्ट पढ़ा था और बहुत बहुत तबीयत खुश हुई थी, बहुत जी खुश हुआ था। मैंने फिर डॉक्टर ताहिरा नकवी को मुबारकबाद देता हूँ, और बेइंतहा माजरत, काम की मेरे नौयत ऐसी है, आप तमाम अहबाब को इल्म है कि मैं एक वर्क इमरजेंसी में फंसा हुआ हूँ, तो मैं आपसे इजाजत चाहूंगा, और मेरा दिल नहीं चाह रहा जाने को लेकिन मजबूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हारिस, बहुत शुक्रिया जी। तो मैं ताहिरा आपकी तरफ बढ़ता हूँ, जो हारिस ने बात की कि ट्रांस में होना जरूरी था और ये तराजुम जरूरी है, और मैं आपके ऊपर मजीद इसमें बात करूंगा जो प्रोसेस आपने अपनाया, लेकिन असमी भी हमारे साथ मौजूद है और मैं उनकी तरफ बढ़ता हूँ, क्योंकि इनका डॉक्टर असमा का ये खासा है नाजरीन कि वो ना सिर्फ हमारी जो शायरा थी उनको बड़ी करीबी तौर पर जानती थी, मगर जो जो हमारी ट्रांसलेटर है उनकी भी बहुत बहुत गहरी दोस्त है। तो इसलिए वो क्या है कि खालिद नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त, तो इसलिए एक इस वक्त गुलदस्ते के तौर पर मौजूद है इस सेशन में। तो फहमीदा आपा के साथ जो आपका खसूसन ये जो रही एसोसिएशन आपकी, हमशीरा की भी बहुत उनसे अच्छे और दरीना ताल्लुकात हैं और थे, तो और ये जो ट्रांसलेशंस आपने देखी हैं, और जो थोड़ा सा इसके ऊपर बताइए इस किताब के हवाले से भी, और फहमीदा आपा बिल्कुल नहीं दी भाई, थैंक यू सो मच रजा, आपसे भी कनेक्शन है, ताहिरा आपा वी हैव बीन ऑल पार्ट ऑफ दिस औलिया काउंसिल आल्सो एंड वी आर सीकर्स एंड लवर्स, and I think our connection jo Fahmida apa ke sath hai ye hai ki bhai she was a family friend, ek to that was the initial personal because of my sister Humaira, but I knew of her poetry, wo mehfile sath sham ko hoti thi bahut unki shayari ki, politically bhai she was a very bold and a beautiful voice of truth, that's how I saw her, because she spoke up for women but also against oppression, chahe government ho chahe koi ho, hypocrisy ke khilaf thi, and that was something that she was just so endearing and bold but also deeply loving. to jab unhone ki beti ki shaadi thi to un dino main bahut rumi pad rahi thi, to she acha to mujhe rumi ka batao, so she took a verse of rumi's that I had in english and put it on the invitation, aur hamari behan, so the connection that we had was through maulana room, aur hamari jo behan thi jo aapne dr humaira ka mention kiya, she actually dedicated her book to humaira, because there was a whole she inspired, because hum itna unse poochte hain farsi ki translation, bhai qawwali wo aati thi sunne ki aap isko bataiye kya hai, hame farsi ki itni na samajh par qawwali ka shauk, to wo hame samjha kar she said dekho ab mujhe rumi padhna padega, and she got a book from the Iranian consulate and then she got completely drunk reading rumi. to un dino main bhi america se apne video camera lekar main unke sath raatein guzarti thi recording her in trance, so it would be transporting to watch her translate, aur unhone kaha mere kha Fahmida apa you have to come to america, you have to come and do something for us, she said acha main tumhare khate raungi, ab wo dil rakhne ke liye unhe bulaya gaya tha,
But we got her to come, and Tahira Apa got introduced, and she spoke that whole session on Maulana Rumi. And so this was a real connection. I saw the love affair. I saw the energy getting transformed. It was just being passed along. So I think Tahira Apa took the books and translated them. But you know, for me, one of the poems that moves me as a person, she was a humanist. And she is an inspiration for this generation because she talks about how in our culture, we have all compromised. We are brought up to compromise as women or to be socially appropriate. And she had a boldness like an iconoclast in whether in her poetry, in her own actions, in the life, the way she lived it. तो उनकी जो एक एक में आई कांट टॉक अबाउट हर विदाउट द अवेकनिंग दैट शी डज इन मी. उनका जो कि ना कि तुम जिस लम्हे में जिंदा हो ये लम्हा तुमसे जिंदा है, ये वक्त नहीं फिर आएगा, तुम अपनी करनी कर गुजरो, जो होगा देखा जाएगा. सो शी यूज द लाइन फ्रॉम फेज एंड आई थिंक शी टुक फेज टू अनदर लेवल. दिस इज माई पर्सनल बायस दैट एज वुमेन हैव टू डू इट बैकवर्ड्स एंड ऑन हील्स to be on the same playing field. Yeah. So, but that's my, and I think Tahira Apa ke bare mein, she's just an ongoing treasure for the way she has pulled all of us together, and her love and devotion of Fehmida Apa is just something that is so important to translate her work, but you add your own essence to it, Tahira Apa. And I want to thank you for this effort. Thank you. And Rumi for putting us all together. बिल्कुल बिल्कुल. और मैं ये समझता हूँ आपने बहुत अच्छी बात कही कि तहिरा आपा की चुके जबान जो है उसको बड़ी, और सारी अंग्रेजी उर्दू दोनों और पंजाबी भी, अब उनकी जबान की जो जुजियात हैं, जो जबान का की साख्त है, जो जो स्ट्रक्चर है, उसको बड़ी अच्छी तरह तहिरा आपा जानती है. और फहमीदा आपा तो थी ही उसकी माहिर, उनकी जो जो लैंग्वेज का जो इस्तेमाल है. और मैं यही तहिरा आपा से पूछूंगा, मगर मैं ये भी बताता चलूं कि आपके ऊपर मैंने भी एक अदना सा तारुफ जो है वो लिखा है. और इस किताब में ये जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, इसमें जो नज़्में उनका इंग्लिश में ट्रांसलेशन की गई है, दे एक्चुअली इट्स अ वेरी गुड सिलेक्शन. आई डोंट थिंक ताहिरा नकवी साहिबा ने कुछ वो सोच समझ के निकाली है, लेकिन उन्होंने अपने दिल से निकाली. मगर वो एक तरह से उनकी जो जिंदगी का सफर है और उनका जो शायराना सफर है वो उसकी भी अकासी करती हैं, उनकी अर्ली नज्मों से लेकर जो कि नौजवानी में लिखी हैं, फिर आहिस्ता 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 राइट टिल द एंड, जहाँ पे वो इनकलाबी औरत और दीगर इस तरह की जो पोइम्स हैं वो आ जाती हैं. तो वो एक ये किताब एक हैसियत ये भी है कि बहुत सारे ऐसे लोग जो कि जिनको कि टुकड़ों में मालूम है, क्योंकि देखिए मैं ये भी कहता चलूं कि तहिरा आपा, सॉरी मैं आपकी बात आप आपकी तरफ आने ही वाला हूँ, उनकी जो किताबें थी वो गायब रहती थी. 7-8 साल तो वो चली गई थी हिंदुस्तान, तो यहाँ पे उनपे पाबंदियां थी, वो केसेस दर्ज हो गए थे, तो मार्केट में उनकी बुक्स नहीं मिलती थी. तो जब मैं भी मतलब नौजवान था तो मुझे एक सेकेंड हैंड बुक शॉप से उनकी वो क्या तुम पूरा चांद ना देखोगे, वो मुझे वहां से मिली, को 10 रुपए की वो मैंने खरीद ली, वरना वो दस्तियाब ही नहीं थी. ये फिर उन्होंने ये जो उनकी कलेक्शन है लालो गौहर वाली संगे मील ने जो छापी है, ये तो अभी हाल में छपी थी, 7-8 साल पहले निकली है, उससे पहले दस्तियाब ही नहीं थी. अब ये शुक्र है कि ये कंपाइलेशन हो रही, क्योंकि ये भी एक ऐसी चीज, और मैं उनसे कहता था हर बार कि अपनी अपनी चीजें जमा क्यों नहीं करती, ये भी मैं उनको पुश कर करके ये करवाया. और मैं उनकी प्रोज के बारे में भी कहता कि उन्होंने इतना काम किया है और वो बिखरा पड़ा है. तो गोइंग बैक टू योर ट्रांसलेशन, मे बी कह रहा था आप कुछ हमें पढ़ के सुनाइए थोड़ा सा, और ये बताइए कि आपने जब उसको ट्रांसलेट किया तो क्या आपको चैलेंज पेश आया. तो पहली बात तो ये कि उनकी, मैंने शुरू में ये फैसला किया कि मैं गजल को हाथ नहीं लगाऊंगी, क्योंकि जाहिर है कि ना मेरे में इतनी काबिलियत है ना हिम्मत थी कि मैं गजल का तर्जुमा करूं. तो इसलिए मैंने उनकी जो नज़में थीं, नसरी नज़में और दूसरी, वो उन पर ही मैंने गौर किया. और जैसा कि आप कह रहे हैं रजा, कि लालो गौहर जो है वो शुक्र है अल्लाह का कि वो आ गया मार्केट में वो मजमुआ, तो वो उसकी वजह से मेरा ये काम जो है ये हुआ.
वरना तो उनकी बिखरी हुई किताबों में कहाँ मैं ढूंढती वो तसलसल जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। तो मैंने फिर ये किया कि मैंने एक तो खैर उनकी जो उनका जो इंट्रोडक्शन थी कुछ वो पढ़ी कि किस तरह से उन्होंने इसको किया इस मजमुए को, तो फिर मैंने शुरू से उसको खोल के एक्चुअली पेज वन पर वहां से मैंने उसको पढ़ना शुरू किया। और ये नहीं था कि मैं पढ़ती और फिर उसके बाद आगे जाती फिर पीछे आती, मैं रुक जाती थी किसी एक ऐसी नज्म पर जो मुझे लगता है कि हाँ अब मैं ये कर लेती हूँ, फिर उसके बाद अगली पढ़ी, उससे अगली पढ़ी। सो कहने का मतलब ये है कि इसमें कोई ऑर्गेनाइजेशनल उस तरह से वो नहीं था कोई अमल के मैं उनको पहले देखती पूरी नज्मों को। वैसे भी एक ट्रांसलेटर की हैसियत से मैंने कभी भी कोई कहानी कोई चीज जिसका मैं तर्जमा करने वाली हूँ पहले नहीं पढ़ती, कभी नहीं पढ़ती पहले। यानी अगर इस्मत आप, क्योंकि मैंने ज्यादा इस्मत चुगताई पर ही काम किया है, तो जब मैं उनकी कोई कहानी लेती थी तो उसको पहले ही सफ़े पर पहले सफ़े से शुरू करके तो तर्जमा मेरा शुरू हो जाता था। ये नहीं कि मैं पूरी कहानी पढ़ लूँ और फिर उसके बाद फिर वापस आऊँ। और उसकी वजह खास ये थी, मेरा ख्याल है, मैंने उस वक्त तो कभी नहीं सोचा, ये एक प्रोसेस बन गया, लेकिन उसकी वजह शायद ये थी कि जो सरप्राइज का एलिमेंट है, जो एंटिसिपेशन का एलिमेंट है, वो बिल्कुल निकल जाता है अगर आप कहानी को पढ़ लें और फिर उसको दोबारा पढ़ें फिर पढ़ें। तो उसमें जो उसकी जो स्पॉन्टेनियटी है और उसकी जो न्यूनेस है वो खत्म हो जाती है। एज अ ट्रांसलेटर इट बिकम्स एक्सट्रीमली बोरिंग फॉर मी पर्सनली टू देन गो बैक एंड स्टार्ट ट्रांसलेटिंग, इट टेक्स जॉय आउट ऑफ इट। सो एनी वे आई स्टार्टेड रीडिंग और उसमें जैसे जैसे मुझे कोई नज्म पसंद आती मैं उसका वहीं पे कंप्यूटर पे ही, थैंक गॉड फॉर रिख्ता, कंप्यूटर पे एक विंडो रिख्ता की खुली होती है थी और एक मेरे अपने उसकी वर्ड की, तो उस पर मैं साथ साथ उसका तर्जमा करती जाती थी। अच्छा, दो चीजें थी जिन्होंने मुझ पर बहुत असर किया। एक तो ये कि उनके उनकी जो नज़में हैं, उनकी जो उनका जो उनकी जो शायरी थी है उसके अंदर एक अजीब तरह की फ्लो है। यानी कि वो मुख्तलिफ टॉपिक्स हैं लेकिन अब आप एक नज्म को पढ़कर दूसरी नज्म पे जब आते हैं तो ऐसे लगता है कि एक कोई लंबी कोई नॉवल है जो आप पढ़ रहे हैं, एक खास तरह का लिखा हुआ, एक खास अंदाज से स्टाइलिस्टिकली। ये कोई डिवाइस है, ये कोई नया लिटरेरी डिवाइस है जिसमें ये एक नॉवल लिखा गया है एक औरत की जिंदगी के बारे में और उसके हजारों किस्म के पहलू उसकी जिंदगी के जो हैं वो उस पर उसने शायरी की है और वो मैं पढ़ रही हूँ और उनको साथ साथ मैं तर्जमा कर रही हूँ। सो इसलिए मुझे उस एक तो ये बात, दूसरे वो जो आप पहले कह रहे थे उनकी जबान, हारिस कह रहे थे कि उनकी जबान जो है उसके अंदर एक अजीब तरह की क्या कहना चाहिए वैरायटी है और एक डेप्थ है। और ये बहुत ही अजीब बात है जो हारिस ने कही इकबाल के बारे में, क्योंकि मैं इकबाल की आशिक हूँ और इतनी पुरानी आशिक हूँ कि 14-15 साल की उम्र से वालिद साहब ने इकबाल पढ़ाना शुरू किया, बांगे दरा पढ़ी और अब मैं आजकल एक इकबाल पर सेशन करती हूँ कुछ खवातीन के साथ जो हमारी दोस्त हैं उनके साथ मिलकर, और मैं दोबारा इकबाल की पढ़ रही हूँ। और मेरा ख्याल है कि ये कोई वो कोइंसिडेंस लगता है कि उनको पसंद नहीं था और मैं, मेरी इकबाल मेरी जान है बल्कि गालिब से ज्यादा मेरी जान है। तो ये भी मेरा ख्याल है कि एक बहुत मुझे दिलचस्प बात लगी कि ये कनेक्शन है और ये जैसे कि असमी ने कहा तो वी आर कनेक्टेड इन सम वे एनीवे। तो उनकी जबान जो है उस पर और फिर उनकी जो कि फारसी भी आती है और अरबी और फारसी और उर्दू और अंग्रेजी और सिंधी, ये बहुत रेयर है। मैंने किसी भी शायर, यानी इकबाल की बात नहीं हो रही और आजकल कंटेम्प्रेरी शौरा की बात कर रही हूँ, मैंने ये चीज नहीं देखी। और वो ये नहीं है कि वो उसमें वो इस्तेमाल करती हैं बड़े बड़े अल्फाज और उनको शी गिव्स इट यू नो सम स्पेशल काइंड ऑफ एरुडिशन के भाई ये बहुत ही वो फला फला, इट्स वेरी इजी टू रीड, लेकिन यू कैन सेंस द डेप्थ ऑफ
language, yani ke ability to deal with these different languages in a wonderfully poetic way, with spontaneously, without any effort. And I think that she was a scholar, and she was a person who was extremely read and educated, and yet she was, you know, involved in things that other contemporary poets were not involved with. She went her own way. तो उनके आप पढ़ने के लिए आप मुझे कह रहे थे जी कुछ हाँ कुछ सैंपल निकल गई तो ये उनकी एक जो जिस पे किताब का वो टाइटल भी वो है तो बदन दरीदा द बॉडी टोर्न लेट द सिल्कीनेस ऑफ दिस नाइट रसल अ व्हाइल लॉन्गर Enveloped in it is also the corpse of some promise. The night that is a crime and also its atonement. Like water, the night flows from my head, droplets of water dripping from my hair and slipping down my shoulders to fall below until my eyes close as though I am intoxicated. Yes, in my mouth, the taste of those kisses that my heart had refused even to taste. In every vein of mine, the liquid flows still that the heart had vowed to protect itself from. And all around me fly like moths, my kisses, heavy from my falsehoods, the kisses, splattering blood, the wounded kisses. So long ago ended the struggle between the mind and the tongue. An agitation had remained, so that too, beloved, is over. Now even the fatigue of mine has abandoned me. That tearing of my body has also smashed my being. A black wave carries me along with it, like blood rapidly streaming from the body. Is it slumber or death or a swoon? Now every breath appears be the last. नहीं बस मैंने कहा ये काली चादर से लेकर all the work she's done on I'm forgetting the name but she talks about a woman thanking a man. So the extremes of being abused and the suffering of women, which is seeming to be so much more in the majority of oppression that is there. And yet she did not lose sight of the beauty. But this was in waves, Tahir Apa. It was palpable. Mm. We talk about how we disconnect from our heart go into, and women are often having to do that, whether it's as wives or even as prostitutes or in the faintness of it. And then what it does to your inner soul when you're not true to yourself. And that pain and anguish you have beautifully captured. Thank you. Femi Dapa was screaming about always. I just want to add that I'm a literalist and I've always been one. So I'm not a poet. So I am not rewriting this as another poem. I'm really, really making every effort to reduce the English to its purest form so that it coexists very closely with its Urdu original. That is my hope, that I do that, and that for the reader of the English, it brings it close to Femi. I think the essence comes through. You captured, you kehte na, some the marrow of what the condition is, and then the words have just added beautifully to being a vehicle for us to experience this. Thank you. Yes, or you know, and also these this selection, Tairama, because you know, I had to read all your translations. I mean, I was very fortunate to publish the first few also. So you know, once you when you go over them, and also you know, in the large body of her work, you know, there's a so with all that she describes, you know, this you know, the oppression, exploitative structures, and her resistance. There's this always this pushback, this optimism of
of you know changing the world, of changing the structures, and that to me is another very unique aspect of her poetry, that it is never, you know, while it is dealing with the most, even when, you know, she's writing about the most worrying and awful things, you know, whether what Asmi mentioned about exploitation of women and the crushing of their souls, etc. I mean, there's always this clamoring for resistance, for and hope for change, hope for a different. Absolutely, yes. And the way she brings in language, and that's where I think you know, much more needs to be studied. You know, from absolutely how she employs language in, you know, in Hebrew, yeah. Hindi, Persian, other words. Yeah. As instruments of her ideology, if I may add. नहीं, इनकार फिरोजा है जिसमें ता उम्र था दबते रहने का, ये टू शी बिलीव्ड इन द फिरोजा, टू बिलीव इन व्हाट इज ब्यूटीफुल, एंड शी ऑलवेज गिव यू होप, सो दैट रेजिस्टेंस केम फ्रॉम दैट होप, एंड दैट्स व्हाई शी हैज बीन सो इंस्पिरेशनल, एंड येट डिडंट डिनाई द सफरिंग. No, she would embrace the pain but not give up the hope, because I think that is why her work is so alive, because even going through our darkest times, there is that, you know, when things, the darkness is absence of light, but she didn't lose vision of the light. Ki bhai ek roshni aas hai yahan par, isko hum dhak rahe hain ye kali chadar ke sath. And I think translating her work, and I think after her son died, that was her pain that she went through with Maulana Rum, and that whole journey of the opposites coming together. Yeah. So that's something else which I don't know. You have also translated some of that work, नहीं? Yes. So आपा वो भी बताइए कुछ. जी. तो ये हुआ कि मैंने जब ये मुकम्मल किया काम उनके लालो गौहर से, तो जाहिर है कि जो उसके बाद जो कुछ उन्होंने लिखा वो उसमें शामिल नहीं है. तो असमी से मेरी मुलाकात हुई और रजा से भी बात हुई, और पता चला कि उनका एक छोटा सा मजमुआ है जिसका नाम है तुम कबीर, जो उनके बेटे के नाम से है. ओयूपी नहीं छापा था ये. जी हाँ, लेकिन वो मेरे पास नहीं था, और मैं फिर असमी से मेरी बात हुई और उन्होंने कहा कि वो मेरे पास है. And she very reluctantly parted with it, gave it to I'm me. Happy I did. And I started looking at, there are some lovely poems in it, जिनमें से कुछ एक दो जो हैं वो मैंने select की हैं इस मजमूए के लिए, ये जो हमारा अंग्रेजी का है. लेकिन उसमें वो भी है, बहुत लंबी नज्म जो उनके बेटे के नाम है. और मैं थोड़ी सी पढ़ूंगी आपके लिए, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि वो बहुत लंबी नज्म है, और मैंने जब उसके तकरीबन एक कह लें एक सफ़ा मुकम्मल किया, तो उसके बाद मेरी हिम्मत जवाब दे गई, और वो इतनी इमोशनल है, और वो मैं उसको पढ़ के मुझ पर इतना असर हुआ कि मैं उसका तर्जमा आगे नहीं कर पाई, और मैंने उसको इनकम्प्लीट छोड़ दिया. इंशाल्लाह उसको करूँगी, लेकिन फ़िलहाल वो एज एन एक्सेप्ट ही उसके अंदर शामिल है. तो वो रजा तुम कहो, टाइम है तो बिल्कुल टाइम है, प्लीज प्लीज. जी, तो वो मैं थोड़ी सी पढ़ दूं. तो ये इसका ओरिजिनल जो है वो है तुम कबीर, एंड सो द ट्रांसलेशन इज, टुनाइट I swallowed my bitter and salty tears the way one swallows medicine. I didn't cry, Kabir, although I stayed awake all night. Sleep evaded me when I imagined that at this moment you rose from your bed and would be traveling at this time, just 2 years ago, towards the water to swim. At that moment, your scream echoing on the surface of the water. At that moment, your breath must be stifling. The body must have become still. And that instant when the struggle ended forever, now in the vessel of your head, your brain became senseless and inert. The water carried you as if you were the trunk of a tree. Eddying in the current,
carrying you to the depths of the whirlpool. Shaking my head, I shrugged off every thought. In fragments, your picture appeared before me, which I deliberately did not piece together. I did not repeat every single moment of which I speak incessantly, morning and night, morning and night. In the evening, I keep walking on the roof, weeping, screaming in my heart, silent screams under the moon and the stars, where there are the signs of the zodiac, Aries and Leo, the path to the Milky Way. We had seen it. You were lying next to me. I, who am in this roaring, thunderous vortex, which takes me toward its depths every night and day, I keep stopping myself. It's only a step away, one step. Or listen to the growling of this water. I hear the sound of the garment being ripped. I see the row of mourners. How did she stay alive? And how did she take her own life? Dying death. For a long time now, this word cannot be uttered. Why are you dying too? I cannot say now. A feeling of horror pulls back my tongue in my mouth. This is not a word. This is something else. I have seen it. People do not utter this word in my presence now. In a desert, there stands the statue of a goddess, or it is a god, scorching in the sun for thousands of years, eyes peaceful, a smile upon the lips, and laying down roses on the earth. I had thought I would go to it now. I will shake it. I will say, was my beloved son not in your blind protection? I get very emotional. It is a heart-wrenching poem, and what I mean, you know, this was one incident. I mean, she had braved so much. She had faced, you know, state persecution, exile, all the name calling that happened, even in Pakistan's parliament on television. But you know, she had that spirit that, you know, she had guts. But Kabir, her son's passing away in 2007. Yeah, it broke her. Yeah. And but at the same time, I mean, you know, her poetic expression, and as you mentioned, her journey and her path, as Asmi also highlighted, changed. And I want to also emphasize that, you know, we were earlier talking about, you know, the Iqbal. I think the issue with Iqbal, and there's no question, Tairapa, that Iqbal is such a important and towering poet. And, you know, I mean, his stature is unmatched. But the problem that we have done in Pakistan is that we've appropriated sections of Iqbal for our own purpose. Absolutely. Absolutely. So, एक तरफ हम एक तो आप उनके आपको उनके झूठे अशार जो हैं वो Facebook circulate करते हैं जो दिल में एक काफिर है तो उसका गला काट दो तो इकबाल ने लिखा है अच्छा क्या वो स्टेट ने अपनी आइडियोलॉजी में उनको इकबाल का तो इतना वसी विजन इतना यूनिवर्सल विजन है तो उसका कोई जिक्र ही नहीं होता तो मैं एनीवे ये कहना ये चाहता हूँ कि बेसिकली वो उनका मसला इसी स्टेट की जो मसला रहा था उनका देखा कि एक शायर को और वो जो उनकी जो भी पॉलिटिकल फलसफा इकबाल भी बदलते रहते थे उन्होंने क्या कहा था कि इकबाल भी इकबाल से आगाह नहीं है कुछ उसमें तमस्कुर वल्ला नहीं है तो इसलिए वो इसलिए जो है आई थिंक दैट वाज द सॉर्ट ऑफ डाइवर्जेंस Yes. So anyway, I also want to quickly, we have a few minutes left. I also want to ask you about, you know, while you were translating, so you said you're a literalist now, which is very, which makes it even more difficult because, you know, when you have license to reinterpret. I have no license. I have always, during the course of my life as a translator, I have felt the work belongs to the person who writes it. And I am an interloper.
into that world. And I am a, as I referred to myself once, as a colonizer. And I go in there and I have to be a very gentle colonizer. And I do not go in there and I, you know, run around saying, oh, well, I think this is what this means. And let me change this metaphor. And let me anglicize this little thing here. Let him, let me, or meri meri publisher se is baat par bahut jhagda, mera jhagda rehta tha aur hai. Aur hota yehi hai ke people want to read smooth translations. They want some interpretation. But as far as I'm concerned, I am just, I go in there, I do as much as I can quietly so that the writer, the poet remains visible completely. And I'm just like a shadow behind that, behind the original, the writer herself. And, you know, I mean, I'm sitting here and getting wonderful, you know, words of praise from you, and people tell me what a great translation, but I'm always filled with trepidation that I've done something to minimize in some way what the poet was trying to say or what the writer was trying to say. And it is a struggle, and I think that is the struggle of a translator, that you want to bring the work into a language, but you want to retain the image and retain the character of the original. And then sometimes you get it and sometimes you don't. And the temptation is always there, but I, shukr alhamdulillah, have not had that temptation. It's the opposite. And then I've been told, nahi, ye nikalo, ye nikalo. Ye smooth nahi hai, ye bahut wo lag raha hai. Clumsy, clumsy, clunky, sorry. Clunky is a favorite word. कि ये clunky है, लेकिन तो फहमीदा के साथ मैंने ये किया है कि बिल्कुल कोशिश ये रही है कि जो simplest जो तरीका है उसके अल्फाज का, उसी तरह से उसको present किया, हत्ता के punctuation नहीं डाली, मैंने कोई punctuation अपनी तरफ से नहीं डाली, और जो punctuation उसकी है originally वही रखी है. And so there, sometimes the lines just go on without any punctuation, and the reader must find his or her way. That's the way it is in the original. So angrezi mein bhi wo koshish karein ke usko dekhein ki kahan se kahan jana hai aur khayal kahan se kahan ja raha hai. So no punctuation. And then there was a two things I want to say before we go. One, that there are certain poems, nazm, kuch aisi nazme bhi hain जो कि ई कमिंग्स की शायरी की तरह, और कुछ और शायर भी है, मेरे ख्याल शायद नूमी मराशिद ने भी ये एक्सपेरिमेंट किया कि दे एक्चुअली दे आर इन अ सॉर्ट ऑफ फॉर्मेट, यानी एक स्टैंजा इधर है और एक स्टैंजा इधर है, और एक स्टैंजा सिंगल लाइंस है और एक स्टैंजा डबल है, तो उसकी कोई वजह होगी. और मेरा कोई हक नहीं है कि मैं उसको अदल बदल करके और सबको 1.5 सिंगल स्पेसिंग कर लूं. ऑल्दो पब्लिशर कर देगा और कर लेते हैं, लेकिन मेरा ये प्लान नहीं होता और ना ही मैं चाहती हूँ कि वो वैसे ही रहे. क्योंकि जब कोई तालिबे इल्म उसको उठाएगा किताब को, जिसे उर्दू नहीं आती और वो अंग्रेजी में उस पर काम कर रहा है, तो वो कहेगा कि हाँ ये ऐसे ही लिखा गया था और मैं इसको ऐसे ही पढ़ता हूँ. तो एक तो ये, दूसरे उनकी जो एग्जाइल में नज़में हैं जिनमें हिंदी के गीत और हिंदी जो है वो बहुत इस्तेमाल हुई है, अनफॉर्चुनेटली जब वो अंग्रेजी में उसका तर्जुमा करेंगे तो उसका कोई पता नहीं चलेगा कि ये उर्दू थी या हिंदी थी. सो उसका मुझे अफसोस रहेगा. बट बेसिकली यू नो दैट्स हाउ आई फील एज अ ट्रांसलेटर. जी, मैं ये चाहता हूँ, हूरी नूरानी साहिबा ने भी कमेंट अपना छोड़ा है, उन्होंने कहा कि बदन दरीदा और पत्थर की जबान जो है वो अवेलेबल है, और धूप और क्या तुम पूरा चांदना देखोगे वो दोबारा से शाया नहीं हुई, चूंकि कुलियात छप गई थी और उसमें वो शामिल थी. तो बिल्कुल, थैंक यू हूरी साहिबा. आपने हमारे देखने वाले जो लोग इसको देखेंगे भी, उनकी भी उनको भी आगाह किया. ऐसे मैं सिर्फ जो पहले मैंने बात कही थी, मैंने इस ज़मन में कही थी कि बहुत एक अरसा था कि उनको यहाँ पे उनकी किताबें नहीं छपती थी, खसूसन जब वो एग्जाइल में थी.
तो मुझे किश्वर नाहिद साहिबा ने बताया था कि किस तरह से वो जो है एक एक तरीके से छुप छुप के या दूसरे तरीके से छपा देते थे और दीगर उसमें दावलक के जमाने में, जी दावलक के जमाने में बिल्कुल वो किश्वर आपा उसका जिक्र करती हैं हमेशा। तो मैं आपने जो ये बात की है उन्होंने मुझे खुद बताया था कि जब वो हिंदुस्तान में थी तो उन्होंने फिर जो स्क्रिप्ट था हिंदी का उसके ऊपर मेहनत की और उन्होंने कहा कि वो सीखा उन्होंने बाकायदा और उसको पढ़ना, क्योंकि पहले उनको हिंदी जबान से वाकफियत बिल्कुल थी, और इसी तरह जब वो ये लिख रही थी ये रूमी की जब हुआ तो वो दोबारा से, बल्कि उन्होंने मुझे फारसी की डिक्शनरी भी तोहफा दी थी और मुझे कही थी कि तुम ये सीखो फारसी, और वो रोजाना जो है मुझे वो इस्लामाबाद में एक दो महीना रही थी मेरे घर ही, तो वहां पर वो डंडे के जोर से कहती थी कि आज हम ये पांच अल्फाज और पांच और फिर जब वो अपना आखिरी नॉवल ये जो है किला फरामोशी जो है जिसके लिए उन्होंने ज़ोरास्ट्रियन जो सोर्सेज थे वो उन्होंने पढ़े और उन्होंने अंग्रेजी में पढ़े, उर्दू में पढ़े, फारसी में पढ़े, कोई दुनिया की ऐसी जबान नहीं, और अरेबिक तक वो जी शनासा थी, नजर आता है। तो आसमी साहब मैं आपसे आखिरी चंद एक मिनट हैं तो आप मजीद कुछ उनकी जो है नज्मों के बारे में, शख्सियत के बारे में, चूंकि अब उनकी बातें ही हो रही हैं और उनकी किताब का एक हवाला बन गई है तो कुछ आप उसके बारे में हमें बताइएगा कोई और आपको बाकी अगर याद आ रहा हो तो। हाँ नहीं बस मुझे ये हमारे घर आके वो महफिलें हो जाती थी बिकॉज एवरीबडी वुड अप्रोच के फहमीदा आप ये सुनाइए, और ये जो मौलाना रूम का था ना द शी टुक द पुअर एंड द रिच एंड द सीकिंग एंड द सीकर, उन्होंने जो कॉम्बिनेशन कर दिया कि मुझे आदम भी तू और दम भी तू, ईसा भी तू मरियम भी तू, तू राज है महरम भी तू, खैरात दे दरवेश को, दैट वी आर ऑल सीकर्स वेदर यू आर द गिवर और द टेकर, शी टुक मौलाना रूम का जो कलाम है जो सुफियाना के भाई इवन आर सफरिंग एंड आर एंड इट्स लाइक डीपनिंग, आई मीन आई वाज मच मोर एक्सपोज्ड इन द इंग्लिश बट आई सॉ हर जेनरोसिटी ऑफ स्पिरिट इन दैट इवन विद हर पेन, द पेन डीपेंड हर लविंग एंड हर कैपेसिटी एंड हर ऑनेस्टी विद दैट, तो आई वुड जस्ट से एक मोहब्बत थी, मैं उनका हाथ पकड़ के बैठ जाती थी, कुछ कहने की जरूरत नहीं होती थी ज्यादा उसके बाद, तो एंड शी हैड दिस वे विद द होल फैमिली, एंड one of the things that I was surprised because I know ye as you mentioned meri behan humaira se unki kafi dosti thi who actually prodded her ke fahmida aap aap kijiye nahi main nahi kar sakti bhai who can translate from farsi and do poetry, to unne kaha bhai somehow she got inspired into it and she kept because she was being prodded so much by humaira, she dedicated this book and she said pyari ummo ke liye sagar bakaf sar mein nasha chehra liye khurshid ka khurshid sa, so she you know she had this way of making others feel that you are my inspiration, which is how she remains our inspiration, something bigger than us all. डॉक्टर हुमैरा बहुत अहम थी उनकी जिंदगी में, एक दोस्त एक फेलो ट्रैवलर के तौर पर वो बिल्कुल सूरत खुर्शीद सी बिल्कुल वो होगी बात है। तो मैं एक बात आपको ये भी कह दूं, आपने चूंकि इस कलाम की खाना अबू गिल की बात की है तो मुझे इस चीज का भी एजाज हासिल है कि हम लोग इकट्ठे कोनिया भी गए थे और हमने वहां पर उन्होंने रूमी के मजार पर बैठ के ये सारी चीजें अपनी तरन्नुम में वहां पढ़ी थी और बहुत सारे लोग जमा हो गए थे, हैरान हो गए जी, दिस वॉज 2006 की बात है, 6 या 7 की बात है, और हम लोगों ने टर्की का सफर किया और हम वहाँ क्योंकि उस जमाने में वो नॉवल भी लिखना चाहती थी रूमी की जिंदगी पर, तो वो हर जगह हमने उन्होंने ढूंढी, उन्होंने खुद रिसर्च की हुई थी कि उनका मदरसा कहाँ था, वो कहाँ पैदा हुए, कौन से घर में रहते थे, सराय कहाँ थी, तो हम तमाम उन मकाम पर गए, उसी बहाने मुझे भी इतनी चीजें पता लग गई कि जो अदरवाइज मैं कभी शायद ना जा पाता। बदौलत इट्स नॉट बाय चांस योर नेम इज रजा रूमी, वो अगर आप जो है एक और यहाँ टुकड़ा पढ़ दीजिए या कुछ कह दीजिए। जी मैं कुछ थोड़ा सा पढ़ी देती हूँ, अच्छा है कि और ये कि ये काम जो है ये जारी है और रहेगा,
इंशाल्लाह इंशाल्लाह और मोर टू बी डन भाई विद ऑल दीस कनेक्शंस, इतना बड़ा वो है. तो ये है द एम्प्टी रूम, अकेला कमरा, ऑन द ओकेजन ऑफ शेख मुजीबुर रहमान असैसिनेशन. यस द सॉलिट्यूड कंटिन्यूज द डिलेमा ऑफ आइसोलेशन. क्वाइटली वी वॉच द शो and quietly we listen to the story. Again, underneath the boots of the army is Bengal's wounded earth. And let us see the thieves of the nation, the defeated pawns, again observe merrily a celebration. Sorry. See them playing trumpets, we see nausea, and think again, the air in the room is suffocating. There exists a stifled dilemma. But outside this room, the clouds thunder deafeningly. The rain falls in a burst. The roads are foggy, as if lost in thought. The passage of time has created a new way to melt silver and gold. The actions of centuries are melted. All religions and beliefs are dissolved. Religion has a new face now. Its entire appearance is new. All these worshippers in every mosque, the righteous soldiers prostrated in worship, should lift their necks and see, should sneak a look and see the direction in which their foreheads face. The Kaaba is not there, is it? There is no Qibla in that direction. The cleric is not on the pulpit. It is a tank standing there. And behind the tank is money. There is too much suffocation in this nation. Zabardast. What a great translation, Tahira bhai. Bahut powerful. Thank you. So, main aaj ka ye jo session hai, main isko ab jo hai conclude karunga. बिकॉज हमारा वक्त बिल्कुल खत्म हो चुका है. मैं ये कहना चाहता हूँ कि फहमीदा आपा जो है, फहमीदा रियाज साहिबा, वो चली गई और लोगों ने बहुत रेफरेंसेस किए और मजामीन लिखे गए और ये कुछ हुआ, लेकिन जो सही ट्रिब्यूट है वो ताहिरा नकवी साहिबा आपने उनको दिया है. आपने उनकी सैकड़ों नज्मों को ट्रांसलेट किया है. आई होप इसका पार्ट टू भी जल्द और यूपी से भी कहेंगे कि वो फौरी तौर पर, क्योंकि उन्होंने जो उर्दू में भी छापा है इसको फिल्म और जो है अंग्रेजी में एक वो लेकर आए. ये दुनिया का बेहतरीन ट्रिब्यूट है. ये जो लड़ाई होते हैं जबानी जमा खर्च, ये कुछ नहीं होता. और दूसरा जो ट्रिब्यूट दिया वो फहमीदा पा की बेटी वीरता ने, जो हमारी बहुत प्यारी दोस्त भी है, और उन्होंने जब कोई एक अवार्ड जो है रियासत को ख्याल आ गया, गवर्नमेंट को, कि ये भी कोई शायरा और कोई उनका मकाम होता था, तो वीरता ने वो वापस कर दिया. क्योंकि जो जो कुछ चीजें हो रही हैं पाकिस्तान में माजी करीब में, वो बिल्कुल फहमीदा आपा की पूरी स्ट्रगल और जिद्दोजहद के बरक्स थी. तो मैं समझता हूँ आप दोनों ने जो उनको ख्याज तहसीन दिया है, और उससे वो ना सिर्फ ये कि फहमीदा आपा की लेगेसी जिंदा रहेगी और आगे बढ़ेगी, क्योंकि वो हमारे साथ मौजूद रहेगी. क्योंकि बड़े शायर और बड़े अदीब जो है वो कभी जाते नहीं है, उनके उनके हर्फ हमारे साथ रहते हैं. बिल्कुल. तो इसी के साथ मैं आज के लिए जो है, बहुत शुक्रिया रजा, बहुत शुक्रिया इसमें, बहुत थैंक यू, खुदा हाफिज. शुक्रिया बहुत बहुत, खुदा हाफिज.